बोझ में हमारी मौज में कटरी से तू फोन पे गुंडा पाके था शामी क्या ते फटरी से एक बात बता चल मित्र गोली मारू अब तेरे छितर देखे यार ते संगे भीतर तन्ने मरवा कहने से परिवार एक खटोला जेल के भीतर एक खटोला जेल के बाहर बाहर वाले पे सूट